हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं डॉक्टर रियन सिंह। दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोग के बीच में बहुत ही बेहतरीन आयुर्वेदिक मेडिसिन लेकर आया हूं, जो कि आपको कई बीमारियों से बचाएगा। यह मेडिसिन दोस्तों YTM कंपनी यानी कि यशिका ट्रेडिंग एंड मार्केटिंग कंपनी का जो है यह कुछ प्रोडक्ट है, जो कि आपको जो है खांसी या ब्रोंकाइटिस जिसको कहते हैं, सांस लेने में दिक्कत होती है, सांस फूलती है, अस्थमा की प्रॉब्लम हो, जो बार बार सांस फूलती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, वायरल बुखार हो, हाइपर एसिडिटी हो, बहुत ज़्यादा किसी को गैस भी बनती है, उसमें भी बहुत अच्छा काम करेगा। कोलाइटिस हो, आंतों में जो छाला पड़ जाता है उसमें भी अच्छा काम करता है। और किसी भी प्रकार की संक्रमित बीमारी हो, भूख कम लगती हो, पेट में अत्यधिक जो है मतलब प्रॉब्लम रहती है, जैसे गैस बनना, भूख न लगना, या बहुत ज़्यादा किसी को प्यास लगती है और मिचली की तरह लगता है, अगर ऐसी समस्या है तो मैं आज आप लोग को YTM कंपनी के कुछ प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा, जो बहुत ही बेहतरीन जो है अस्थमा जैसी प्रॉब्लम हो, जैसे कि ब्रोंकाइटिस हो, पुरानी खांसी हो या सूखी खांसी हो, अस्थमा, उसमें बहुत ही अच्छा इसका रोल होता है। तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोग को बता देता हूं कि कौन सा प्रोडक्ट हमें लेना होगा YTM कंपनी का। तो मैं आप लोग को बता दूं कि पहला हमारा प्रोडक्ट है दोस्तों गिलोय घनवटी। यह हमारे रक्षा तंत्र की रक्षा करता है और इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करता है, जो प्रतिरोधक क्षमता होती है उसको बढ़ाता है। और हमें किसी भी प्रकार का जो है प्रॉब्लम हमारे शरीर में, जैसे वायरल इन्फेक्शन हुआ, फंगल इन्फेक्शन हुआ, या और कोई समस्या हो, जैसे सूजन हो जाना शरीर में, गांठ बनना, या तो सर्दी खांसी जुकाम बुखार, इन सब समस्याओं से बचाता है। गिलोय घनवटी एक तरह से अमृत के समान माना जाता है, इसको अमृता का स्थान भी दिया गया है आयुर्वेद में। यह बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक है दोस्तों। अभी हाल ही में जो है कोरोना काल में गिलोय का बहुत ही अच्छा रोल था। इसको पीने से जो हमारी इम्यूनिटी थी वो बढ़ जाती थी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाता था, जिसकी वजह से जो है कोरोना जैसी महामारी जो है हमें नहीं छू पाती थी, या तो हमें हो नहीं पाता था। तो ये किसी भी प्रकार की संक्रमित बीमारी से हमें बचाता है। तो गिलोय बहुत ही अच्छा काम करता है। ये बुखार के लिए बहुत अच्छा काम करता है। अगर किसी को बहुत ज़्यादा बुखार भी हो रहा है तो बहुत अच्छा काम करता है। किसी को कॉन्स्टिपेशन है, किसी को टाइफाइड बुखार है, वायरल फीवर है, उसमें भी बहुत ही अच्छा काम करता है गिलोय घनवटी। तो दोस्तों, गिलोय घनवटी का 2 टैबलेट सुबह दोपहर शाम, याद रखिए, 2 टैबलेट सुबह, 2 टैबलेट दोपहर, 2 टैबलेट शाम, ये आपको लेना है 2 हफ्ते तक। इसके बाद जो है सुबह शाम कर देना है 2 टैबलेट, यानी कि सुबह 2 गोली शाम को, खाना खाने के बाद दोस्तों इसको लेना है। ठीक उसी प्रकार से दोस्तों तुलसी सीसी है YTM कंपनी का। तुलसी सीसी को आप जो है 10-10 ml आप लीजिए सुबह दोपहर शाम, और इसके पीने के बाद जो है कुछ पानी नहीं पीना है। अगर पीना होगा तो गुनगुना पानी पी सकते हैं, या तो पीने के बाद जो है कुछ पानी नहीं पीना है या लिक्विड नहीं पीना है। इसको पीने के बाद याद रखिए कुछ भी नहीं पीना है। तुलसी का जो सिरप आता है, तुलसी सीसी YTM कंपनी का, 2 ढक्कन, यानी कि मतलब 10-10 ml जो है पीना है इसको तीनों टाइम। इसके बाद जो है सुबह शाम कर देंगे। जब खांसी हल्की हो जाए या जो कि सांस लेने में प्रॉब्लम होती है या सांस फूलती है, तो बाद में जो है 2 ढक्कन सुबह शाम कर दें। ये बहुत ही अच्छा काम करता है। अगर दोस्तों बेहतरीन रिजल्ट चाहिए आपको कि बहुत जल्दी आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाए, बहुत जल्दी कोई प्रॉब्लम ख़त्म हो जाए, तो सबसे बेहतरीन इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है मिराकल 91, जो YTM कंपनी का आता है दोस्तों। एक तरह से हमारे बॉडी के लिए अमृत माना जाता है। ये 45 प्रकार के फलों का हर्ब्स होता है और 200 से ज़्यादा इसमें जो है पोषक तत्व मिले हुए हैं, जो कि हमारी शरीर की एंटीऑक्सीडेंट शरीर में जो होता है उसको बढ़ाता है, और जो हमारी प्रतिरोधक क्षमता होती है उसको बढ़ाता है, जिसकी वजह से किसी प्रकार की हमारे शरीर में न तो बीमारी हो पाती है, न कोई रोग हो पाता है, और हमारे शरीर में कोई अगर इस प्रकार की बीमारी है तो बहुत जल्द ही ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों मिराकल 91 जो YTM कंपनी का आता है, ये बहुत ही बेहतरीन जूस है, हमें कई प्रकार की बीमारियों से बचाता है। ये 200 से ज़्यादा बीमारियों से हमें बचाता है, और वायरल फंगल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन किसी प्रकार का हमारे शरीर में हो नहीं पाता है, और हमारे शरीर के एक अंग की रक्षा करता है। और इतना ही नहीं दोस्तों, मैं आप लोग को बता दूं कि रिपेयर करता है, किडनी से लेके लीवर से लेके रक्षा तंत्र का जो है रक्षा करता है, और फिल्टर कर देता है, साफ़ कर देता है, किसी प्रकार का जो है प्रॉब्लम नहीं रहता है। यहाँ तक कि हमारे आंतों को भी साफ़ कर देता है, और हमारे शरीर में किसी प्रकार की जो है कमजोरी नहीं होती है, चाहे फिजिकली हो चाहे
मेंटली हो या सेक्सुअली हो, हर प्रकार की प्रॉब्लम को जो है दूर करता है और हमारे शरीर में जितने पोषक तत्व हैं सारे तत्वों की जो है पूर्ति करता है। इसलिए हमारे शरीर में जो इम्यूनिटी पावर होता है बूस्ट होता है और हमें हर प्रकार की बीमारी से बचाता है। तो दोस्तों अगर आप इसको लेंगे तो आपकी ये समस्या है बहुत जल्दी समाप्त हो जाती है। अगर आपकी इम्यूनिटी पावर लो है दोस्तों, मैं आप लोग को बता देता हूं सबसे पहले कि इसको लेने का तरीका क्या है। तो 30-30 ml गुनगुने पानी में खाना खाने से आधा घंटा पहले, और कांच का गिलास होना चाहिए दोस्तों। कांच के गिलास में 30-30 ml गुनगुने पानी में लेना है। सुबह दोपहर शाम आप लीजिए, और नहीं तो फिर सुबह शाम लीजिए, दोनों ही फायदा करेगा। आप सुबह शाम भी लेंगे तब भी आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। 30-30 ml गुनगुने पानी में कांच के गिलास में। इसके बाद दोस्तों मैं आप लोग बता दूं, किसी प्रोडक्ट की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी मिराकल 91 लेने के बाद। लेकिन अगर आप मिराकल 91 नहीं ले पा रहे हैं और बार बार आपको खांसी सर्दी जुकाम बुखार होता है तो आप तुलसी ड्राप लीजिए। YTM कंपनी का जो तुलसी ड्राप है 2 से 3 बूंद जो है हल्के गुनगुने पानी में सुबह दोपहर शाम लीजिए, या तो चाय में भी ले सकते हैं। दिन में 3 से 4 बार लीजिए, बहुत बेहतरीन रिजल्ट रहेगा। अगर आप तुलसी ड्राप लेते हैं तो आपकी जो प्रतिरोधक क्षमता होती है इम्यूनिटी पावर को जो है बढ़ा देता है और सर्दी जुकाम बुखार से बचाता है। तो दोस्तों मैंने आप लोग को बता दिया कि अगर आपको जो ब्रोंकाइटिस है, पुरानी खांसी है, सूखी खांसी है, अस्थमा जैसी बीमारी है तो आप जो है YTM कंपनी का जो है गिलोय घनवटी जो चलाएं, तुलसी सीसी चलाएं, मिराकल 91 जो जूस आता है YTM कंपनी का, या तो फिर उसके जगह पे आप तुलसी ड्रॉप भी ले सकते हैं। अगर आप उतना अमाउंट नहीं दे पाते हैं तो आप तुलसी ड्रॉप भी लीजिए, आपकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है। नहीं तो आप चारों प्रोडक्ट भी चला सकते हैं साथ में। तो दोस्तों मैंने आप लोग को बता दिया अगर किसी को खांसी है तो कौन कौन सा YTM कंपनी का जो है आपको प्रोडक्ट यूज़ करना पड़ेगा। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, लाइक कमेंट करना न भूलिएगा। नमस्कार।